और जो आप ये देख रहे हो ये दिल्ली का इंदिरा गांधी एयरपोर्ट है। सारी लाइट एयरपोर्ट की है और ये है एटीसी एयर ट्रैफिक कंट्रोल यूनिट। और ये देखो फ्लाइट आ रही है, इंडिगो की फ्लाइट है, अभी लैंड होगी यहाँ पर। बहुत अच्छा नज़ारा है, ये बस लैंड हो रही है दोस्तों। ये एकदम साफ सुथरा मौसम है दिल्ली का।